नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका जीकेएन वर्कशॉप की इस वीडियो पर। दोस्तों ये मेरे पास होंडा शाइन है, BS6 की बाइक है और ये अपने एरिया की बाइक नहीं है, काफ़ी दूर की बाइक है। तो कस्टमर आए हुए थे और इस बाइक के अंदर स्टार्टिंग का प्रॉब्लम है। चलते चलते अचानक से ये बाइक बंद हुई है। कस्टमर से बात हुई तो कस्टमर पहले इस इंजन के अंदर एक साउंड आ रहा था जिसे चलते वो लोकल मैकेनिक को दिखाया और जहाँ पे टाइमिंग चेन डाला गया है ये बता रहे हैं, पर ये बाइक चलते चलते अचानक से बंद हो गया है। तो देखते हैं दोस्तों इस बाइक के अंदर क्या प्रॉब्लम है। मैंने इसे चेक किया है तो इसके अंदर कंप्रेसर नहीं है इंजन के अंदर। हाथ से किक लगाएंगे और यहाँ पे उंगली लगाएंगे, ठीक। तो इस पे इंजन का कंप्रेसर नहीं है, इसके चलते ये बाइक स्टार्ट नहीं हो रही। साइलेंसर ओपन करते हैं और इसका जो हेड है वो ओपन करते हैं। पहले इसका टॉप कवर ओपन करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि रॉकर इसका कहीं पे टाइट तो नहीं है, ठीक। अभी हमने इसका फ्यूल टैंक ओपन कर लिया है, टॉप कवर इसका ओपन हो रहा है। उसके बाद देखते हैं इसका यहाँ पे मैग्नेट कवर भी हमने ओपन कर लिया। ये अब इसे हम लाएंगे टॉप पे। तो दोस्तों इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है यहीं पे फर्स्ट टाइम पता चल गया। देखो ये इसका स्पॉकेट है टाइमिंग कैम शाफ्ट का, तो ये नट लूज है इसका यहाँ पे। और दूसरा चीज़ इसके अंदर एक स्टॉपर पट्टी होता है, वो कैम शाफ्ट के अंदर जाता है और वो वहाँ पे लॉक होता है। यहाँ पे इस तरीके से टूटा, देखो कैम शाफ्ट यहाँ पे चल नहीं रहा है। यहाँ पे जैसे कि मैं ऐसे घुमा रहा हूँ, देखो ये इसलिए हमारा इंजन के अंदर कंप्रेसर नहीं है। ये फ्री घूम रहा, कैम शाफ्ट यहाँ पे चल नहीं रहा। ऐसे क्या है अब देखते हैं। यहाँ मैं पूरा ओपन करता हूँ, शाफ्ट का लॉक यहाँ पे है, ठीक। और ये यहाँ पे चल रहा है, यानी कि वाल्व हमारे खुले हुए हैं। अच्छा, अभी हमने इसका मैग्नेट ओपन कर लिया है। यहाँ पे इसका हेड, इसका कैम शाफ्ट निकाल लिया है, इसका रॉकर निकाल लिया। तो इस बाइक के अंदर एक छोटा सा प्रॉब्लम की वजह से इसके अंदर इतना सारा प्रॉब्लम आया हुआ है। यहाँ पे क्या हुआ है, ये इसका कैम शाफ्ट है तो ये कैम शाफ्ट भी इसका टूट गया। यहाँ पे देखो ये डी कंप्रेसर कैम शाफ्ट है होंडा BS6 बाइक के अंदर, तो इधर से ये टूट गया है इस तरीके से, ये टूटा हुआ ये कैम शाफ्ट का। तो ये कैम शाफ्ट ख़त्म हो गया। ये कैम शाफ्ट क्यों टूटा है, इसका जो रॉकर है, ये रॉकर है इसका ज़्यादा छोटा कंपनी ऐसे यूज किया गया है। यहाँ पे इसे ज़्यादा हैवी बनाया गया है और जहाँ पर इसका ज़्यादा काम होता है ऐसे ही यहाँ पे बिल्कुल छोटा सा ये कर दिया कंपनी ने। यहाँ पे डी कंप्रेसर का ये नॉब है, तो इसका जो बैरिंग है ये ख़राब हो गया, ये वाला, ठीक। और ये ख़राब होने की वजह से ये वाला जो हिस्सा है ये यहाँ पे चला हुआ है, जिससे इसका डी कंप्रेसर ये कैम शाफ्ट ये टूटा हुआ है, ठीक, इस तरीके से। और इससे का साउंड आ रहा था इंजन के अंदर, तो कस्टमर ने कहीं पे इसे मैकेनिक को दिखाया तो उन्होंने क्या किया, इसके अंदर टाइमिंग चेन डाला और ये इस तरीके से हैवी स्प्रिंग डाला गया और ये इसका टाइमिंग चेन है। तो इस टाइमिंग चेन पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको किसी भी फल्ली के अंदर कोई कंपनी आपको देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि लोकल टाइमिंग चेन है। तो दोस्तों अभी हमें फ़िलहाल इसे पूरा चीज़ इसके अंदर डैमेज है। रोलर इसका बड़ा वाला ये भी ख़राब है, छोटा ये भी ख़राब है, ये कुछ सही है। तो इसका जो पार्ट्स है वो हमें पूरा अरेंज करना होगा और इस बाइक के अंदर फिटिंग करेंगे और इस बाइक को स्टार्ट करेंगे, ठीक। यहाँ पे जो पार्ट्स हमें चाहिए वो सारे पार्ट्स आ गए हैं। कैम शाफ्ट है इसका, तो कैम शाफ्ट इसका काफ़ी महंगा है, ठीक। इस तरीके से ये डी कंप्रेसर है। तो ये कैम शाफ्ट हो गया। यहाँ पे जो गाइड है हमारा ये आ गया है, ये C नंबर गाइड है, इस तरीके से आएगा। टाइमिंग चेन का पार्ट नंबर, इसका प्राइस भी ये रहता है 90 लिंक का, तो यहाँ पे 90 लिंक है, ठीक। और इसका मेन गाइड है जो बड़ा वाला है, वो प्राइस लिस्ट आप देख रहे हैं यहाँ पे, और ये इस तरीके से है। दूसरा हमारा जो बी कैम गाइड है, तो बी कैम गाइड का प्राइस लिस्ट आप देखेंगे तो सेम है इसका, पर ये अलग अलग है, ठीक है। इसका पार्ट नंबर अलग रहेगा और इसका C का अलग रहेगा। C का यहाँ पे अलग है, ये C, और ये
बी, ठीक, इस तरीके से। दूसरा चीज़, इसका जो रॉकर है वो मैं सिंगल लिया हूँ, तो ये ओरिजिनल रॉकर इस तरीके से। तो इस जो ओल्ड वाला है उसका ये बेरिंग टूटा हुआ था, और मेरे को इसका ये नहीं मिला क्योंकि इसका यहाँ पे इस तरीके से टूटा हुआ है। तो मैं होंडा लीवो बाइक का ये यूज कर रहा हूँ, जो BS4 मॉडल गाड़ी का है, ठीक, इस तरीके से। तो ये हटा देंगे हम। दस नंबर का यहाँ बोल्ट। तो टाइमिंग चेन हम सीधा ऊपर से यहाँ नीचे लेके आएंगे और यहाँ पे इस तरीके से। उसके बाद हमारा आता है मेन जो बड़ा रोलर है वो, तो इसका जो डॉट है उसे बाहर करना है, और टाइमिंग चेन का भी डॉट ये इस तरीके से बाहर रहेगा, ठीक। बस ये हो गया टाइट। उसके बाद ऐसे अंदर के साइड ऐसा घुमाकर चेक कर लेना, यहाँ पे कनेक्ट करना है एक इस तरीके से, ये हो गया। यहाँ पे मैग्नेट का जो की है उसे यहाँ पे मैच करना, ठीक, इस तरीके से। मैग्नेट भी आप लगा सकते हो, तो मैं इसे मैच कर लिया है, इतने में ये आएगा। उसके बाद हमें यहाँ पे इसका टाइमिंग ले लेना, ठीक। इस तरीके से ये आ गया हमारा टाइमिंग। इसका जो प्लेट है उसे टाइट करेंगे। तो इसका जो ओरिंग है, तो ये ओरिंग मैं ओल्ड वाला इसका निकाल दिया हूँ। दूसरी चीज़, इसमें ओरिंग आप स्प्लेंडर का ओल्ड मॉडल जिसके अंदर स्टार्टर प्लेट के अंदर ओरिंग आता है हीरो बाइक के अंदर, वो आप इसके अंदर फिटिंग कर सकते हैं, ठीक। तो इसे फिटिंग करते हैं। ये वाला जो डॉट है इसे टॉप में रखना है, और यहाँ पे इसको पिन डाबल लगी हुई है उसे चेक कर लेना, क्योंकि इसके अंदर जो है ऑयल का लीकेज था पहले से, तो हम उसका ओरिंग चेंज कर दिए हैं। दूसरा चीज़, उसके अंदर बॉन्ड आपको नहीं डालना है, आगे चल के कोई ओपन करता है तो उसमें प्रॉब्लम जाता है, ठीक। हल्का हल्का हीट करेंगे, छोटा साइज़ है और दो हमारे बड़े हैं, ठीक। अभी हम ऐसे बड़े वाले हैं उसे इस तरीके से फिटिंग करेंगे, और ये छोटा वाला है इसे सामने के साइड इसे फिटिंग करेंगे। इसे क्लीन भी कर लेना आपको, तो ये क्लीन है, अभी लंकी बोल्ट है, ठीक। और एक हमारा छोटा एलंकी बोल्ट रहेगा जो यहाँ पे नीचे के साइड आएगा, ठीक, इस तरीके से। उसके बाद इसका जो मैग्नेट है इसे क्लीन करना। यहाँ पे हम इसे डाल देंगे, और एक बॉसर आएगा, बॉसर डालेंगे, उसका नट डालेंगे। फाइनल दोस्त, हमने पूरा इसे टाइट कर दिया, फ्यूल टैंक डाल दिया, इसका साइड का पैनल, और हम पूरा इसमें काम कर दिए हैं। अब इसका जो इंजन का साउंड है वो आपको हम सुनाएंगे। तो मैं लगाता हूँ इधर पे सेल्फ, ठीक। यहाँ पे बाइक स्टार्ट हो गई है। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है दोस्तों।